हेलो फ्रेंड्स, अपने चैनल में मैं सबको स्वागत करता हूं। आज मैंने पहली बार वीडियो हिंदी में बनाया है और आज जो हिंदी में बनाया है उसका टॉपिक बहुत ज़रूरी है। आप सब वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलें। आज का वीडियो का मेरा टॉपिक है कि बार्ड से कोरोना वायरस फैलता है कि नहीं फैलता है। बहुत लोग सोच रहे हैं इंडिया में कि बार्ड से कोरोना वायरस फैलता है और अपने बार्ड्स को, डॉग्स को अबेंडन कर रहे हैं। असल में ये बात अच्छी नहीं है। साइंटिफिकली प्रूवन हो चुका है कि बार्ड से कोरोना नहीं फैलता है, सिर्फ मेमल्स से कोरोना फैलता है और डॉग्स में भी कोरोना जिंदा नहीं रह सकता, साइंटिफिकली प्रूवन है। और डॉग्स को अबेंडन कर रहे हैं बहुत लोग फेक ह्यूमर्स के चलते। ऐसा मत कीजिए, आप सबको सबसे मेरी दरख्वास्त है। और पेट बर्ड्स से जी जो कोई भी बर्ड्स है, किसी से भी कोरोना वायरस नहीं फैलता। लेकिन अगर कोई कोरोना कुछ लोगों को अगर है, जिस लोग को अगर कोरोना है और वो अपने पेट बर्ड्स को सू लिया है, ऐसे में वो बर्ड्स आपको कोरोना ट्रांसफ़र कर सकता है। सावधान रहे, इसलिए थोड़ा अपने बर्ड्स को किसी और को छूने मत दे, खुद भी कम छुआ करे इस जब तक ये वायरस थोड़ा ठीक नहीं हो जाता। और बर्ड्स को पहले की तरह ही केयर करें। और ये फेक ह्यूमर्स व्हाट्सएप में जो फॉरवर्डेड मैसेज आते हैं, फेसबुक में आते हैं, वो उन सब से बचे और सिर्फ न्यूज़ चैनल्स के न्यूज़ में विश्वास करें और अपने बर्ड्स को हेल्दी रखें। और जो कोरोना बर्ड्स में नहीं होता, ये सब में ये वीडियो शेयर कर दीजिए। इसी टॉपिक में के लिए मैंने वीडियो बनाया था। बर्ड्स में जिंदा नहीं रह सकता कोरोना और डॉग्स में भी नहीं। अपने प्यारे पेट्स को केयर करें, प्यार करें और इसी तरह इस फेक ह्यूमर से बचे। मेरे इस वीडियो का टॉपिक यही था कि बर्ड्स से कोरोना नहीं फैलता, लेकिन थोड़ा सावधान रहे। पहले की तरह उनको टच मत कीजिए करे, थोड़ा टच करना छोड़ दे। जब सिचुएशन थोड़ा ठीक हो जाए उसके बाद करे। और किसी दूसरे आदमी को, अपने बर्ड्स को, पेट्स को छूने मत दीजिए। और घर पे रहिए, लॉकडाउन के टाइम घर पे रहिए। और इसका मतलब यही नहीं कि लॉकडाउन ख़त्म हुआ कि आप सब घर छोड़कर निकल गए दूर दूर घूमने के लिए, ऐसा मत कीजिएगा। और घर में रहकर ही पूरे देश को, पूरी दुनिया को सपोर्ट कीजिए और कोरोना से बचे। हाथ धोइए अपना हर रोज़। और यही मेरी गुजारिश है कि खुद भी सेफ रहें और दूसरों को भी सेफ रखें। थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।